हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है डीके स्टडी हेल्प पर। दोस्तों, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा महेंद्रगढ़ में जो भर्ती निकली थी लोअर डिवीजन क्लर्क और हिंदी टाइपिस्ट के लिए, उन पोस्टों के लिए टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ शेड्यूल ऑफ स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर द नॉन टीचिंग पोस्ट। ठीक है दोस्तों, जो एलडीसी की पोस्ट है, एलडीसी की जो पोस्ट उसका टाइपिंग टेस्ट होगा 27 जुलाई और 28 जुलाई 2023 को। ठीक है दोस्तों, और जो हिंदी टाइपिस्ट की पोस्ट है उसका टाइपिंग टेस्ट होगा 27 जुलाई 2023 को। ठीक है दोस्तों, और जो हिंदी टाइपिस्ट की पोस्ट है उसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो ये है, और जो एलडीसी की पोस्ट है उसका एडवर्टाइजमेंट नंबर ये है। ठीक है दोस्तों, दोनों का एडवर्टाइजमेंट नंबर अलग अलग है। ठीक है दोस्तों, तो जो है टाइपिंग टेस्ट होगा आपका हिंदी टाइपिस्ट का 27 जुलाई को और एलडीसी का 27 और 28 जुलाई को। ठीक है दोस्तों, एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। द कैंडिडेट कैन डाउनलोड ई एडमिट कार्ड बाय लॉगिन इनटू देयर अकाउंट ऑफ समर्थ पोर्टल। ठीक है दोस्तों, तो ये जो पोर्टल दिया है यहाँ पे, इस पोर्टल से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ठीक है दोस्तों, टाइमिंग ऑफ स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट इज डिस्प्लेड ऑन एडमिट कार्ड। आपकी जो टाइमिंग है टाइपिंग टेस्ट की वो आपके एडमिट कार्ड पर आपको दिख जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। आगे भी इसी तरह की इन्फॉर्मेशन टाइम पर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।